तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं एक सेटिंग ओपन किया हूँ, रियल साउंड टेक्नोलॉजी। यह सेटिंग आपके Realme UI 4.0 के आवाज़ को बढ़ाने के लिए सेटिंग दिया होता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। ऐसे ही और दो और इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊंगा जो कि आपके Realme UI 4.0 के फ़ोन में होते हैं। उन तीनों सेटिंग को करने के बाद आपका स्पीकर फटा हो, चाहे आपका बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तो आपका आवाज़ तुरंत ठीक हो जाएगा। बस आपको 3 सेटिंग करना है और वह तीनों सेटिंग आपके फ़ोन में होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Realme UI 4.0 का फ़ोन यूज करते हैं, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं आपको बताऊँगा कैसे आप उसके आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। 3 सेटिंग बताऊँगा। सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। यहाँ पर आपको मीडिया को फुल कर देना है। इससे भी बहुत लोगों का आवाज़ स्लो हो जाता है, पता नहीं चलता है। और रियल साउंड टेक्नोलॉजी पर क्लिक करना है। यहाँ पर रियल HD साउंड आपके फ़ोन में बंद होगा, तो इसको ऑन कर देना है। यहाँ पे स्मार्ट, मूवी, गेम, म्यूजिक 4 ऑप्शन है। यदि आप नॉर्मली स्मार्ट पे छोड़ देंगे तभी आपका आवाज़ बहुत बढ़िया आएगा। नहीं तो मूवी देख रहे हैं तो मूवी कर सकते हैं, गेम खेल रहे हैं गेम पे, म्यूजिक सुन रहे हैं तो म्यूजिक पे, नहीं तो आपको स्मार्ट पे छोड़ देना है। इसको करने के बाद अब आपको बैक आना है। अब आपको आना है एडिशनल सेटिंग में, देन एबिलिटी पर क्लिक करना है। तीसरे नंबर पे हियरिंग पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको मोनो ऑडियो दिखाई देगा। यह सेटिंग आपके एंड्रॉयड फ़ोन में बंद होगा। मैंने इसको ऑन किया हूँ क्योंकि मुझे अपने Realme UI 4.0 के साउंड को बढ़ाना था, इसलिए मैंने इस सेटिंग को ऑन किया था। तो आपको भी इसे डेफिनेटली ऑन कर देना। इससे आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा और इससे आपका वॉल्यूम ऑटोमेटिक अप डाउन हो रहा होगा तो अभी नहीं होगा। यह चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग है। यदि यह लेफ्ट ओर होगा तो केवल आपके लेफ्ट ईयरफोन में सुनाई देगा, यदि राइट ओर होगा तो राइट हो। तो इसे आपको बीच में कर देना है, यहाँ से वह भी ख़राब हो जाता है, बहुत लोगों को नहीं पता होता। तो इसको करने के बाद अब आपको बैक आना है। अब आपको दोबारा एडिशनल सेटिंग में आना है। देन यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है, अबाउट डिवाइस में जाने के बाद वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। तो अब आपको नीचे आना। चलिए एक इम्पोर्टेंट सेटिंग सबसे बतलाता हूँ। यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा तो इसको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपके Realme UI 4.0 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यही सब आपको सेटिंग करना है। यदि आप Realme UI 4.0 को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड एंड स्क्रीन का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।